मिरेकल फ्रूट ऐसा फल है जिसे खाने पर हम खट्टे स्वाद को 30 मिनट तक महसूस नहीं कर सकते। इसे खाने के बाद नींबू का स्वाद भी मीठा लगने लगता है, और ऐसा इस फल में मौजूद मराक्यूलिन की वजह से होता है। अमेजन रेन फॉरेस्ट दक्षिण अमेरिकी महाद्वीप में करीब 65 लाख वर्ग किमी में ये कई देशों में फैला है। यह जंगल धरती पर करीब 20% ऑक्सीजन का अकेले उत्पादन करता है। बहरीन का ट्री ऑफ लाइफ 400 साल पुराना पेड़ है, जो बिना किसी दिखने वाले जलस्रोत के रेगिस्तान में अकेले खड़ा है। इसका जीवित रहना आज भी एक रहस्य बना हुआ है। कांटेदार पौधे रेगिस्तान में इसलिए ज्यादा उगते हैं क्योंकि उनके कांटे पत्तियों से कम पानी खोने देते हैं और जानवरों से बचाव भी करते हैं, जिससे ये पौधे सूखी और गर्म जलवायु में भी आसानी से जिंदा रह पाते